The Alpine Status head unit. This is a DSP from Alpine Status again. Stereo amplifier, mono amplifier, the front three-way components, the rear coaxials, the woofer. The Alpine Status. Hi friends, we are back again with another video. This video mein hum discuss karenge about the challenges that we had faced in like past few decades. Jo analog se hum log digital pe conversion hui thi music ki, uske kya challenges aa rahe the, wo sound quality nahi mil pa rahi hai, mp3 play kar rahe hain to clarity nahi mil rahi hai, audio cd mein zyada clarity mil rahi thi. To ye jo challenges hum face kar rahe hain, new equipments aa chuke hain market mein jo ye challenges ko hum log ko support kar rahe hain ki hum log और साउंड क्वालिटी के जो एक्चुअल रिप्रोडक्शन है वो एक्चुअल रिप्रोडक्शन में लोग हम लोग को सपोर्ट कर रहे हैं, हम लोग को हेल्प मिल रही है. सो दीज प्रोडक्ट्स आई वांट टू शोकेस यू व्हाट आर दीज प्रोडक्ट्स एंड हाउ डू दे वर्क इन टुडेस वीडियो. इन दिस अल्पाइन स्टेटस आई वुड लाइक टू शो यू वन प्रोडक्ट, द SGZ 3653. इट्स अ थ्री वे कॉम्पोनेंट फ्रॉम द अल्पाइन स्टेटस. द मिड्स, द हाइज एंड द मिड बेस आर मेड ऑफ अ सेम मटीरियल. The diaphragm, the designing, the casting, everything is of the same material. The three-way speakers is installed in the front of the car. It gives you very good imaging in the front. Come closer, I'll show you the products. These are the mid-bass. Look at the diaphragm. Same carbon fiber, the mids and the highs. It's a beautiful quality product. The crucial thing is the installation of the mids and the highs in the front. There are certain cars where you get the installation of the mids and the highs, but most of the cars, the placement of the mid range and the high range is not given. So we have to design as per the car, the mid range, the tweets. I'll show you in the coming video how to arrange and get the proper imaging out of it. So the component speakers which are given along in the Alpine Status, we are fitting in the front car, are three ways. So in three way, they include one mid bass, one mid and one highs. Here the challenge comes of installation of mids and the highs in the front. Because generally nowadays cars, if you see, only the tweets position is given. The installation of the tweets position is given, but not the mids. Today we'll have to just face this challenge. We'll have to go through these are the Alpine Status mids. One second, I'll just show you. So here we have to play around a little bit. These are the Alpine Status mids and these are the tweets. There are several ways that we can install these two drivers. Either we can fix it in a 8 position or we can separately install one mid and one high. So as I showed you, I'm showing you again, these are the mids where you see the mid-range frequency coming out. The mid-range frequency, basically in the simple language, if I try to explain you, it's the vocals of the singer. And these are the highs, the tweeters, more of the the guitars and all kind of tunes which come out from the tweeters. So basically these two drivers play a good spectrum where we can we need them to be as close as possible. We can use this as well as a pod over here. Again, it's a personal preference, because looking into the aesthetics of the car, if you want, we can install in a different two pods, or also we can here. This is my preference, where we can use this particular template. It can be driver focus or the co-passenger focus or in between. Generally, we all people try to focus in between the two seats. And it should be on axis, not off axis. The installation of this template on the A pillar needs a little bit of fiberglass
So we will be designing this, setting up a fiberglass so that we get a proper pots, and getting a better imaging in the front with the highs and mids playing the full complete spectrum. The proper imaging and installation of highs and mids will give us a proper spectrum from mid to high, so that we don't miss out any of the frequencies, and the sound playing in front gives us a complete sound stage kind of feel. Let's try this. We'll get back to you for this. Here you can see both the two tweets and the two mids. The templates have been installed. We have to work on the fiberglass part. The sweet spot is a centralized sweet spot between the two front seats. It actually varies from, you know, it's very subjective. We can custom it towards the driver. We can custom it towards the co-passenger side. It's a personal preference. Here we are planning to have it in a centralized way. Another product in Alpine Status, जो मेरा फेवरेट है अल्पाइन स्टेटस के पूरे लाइनअप में, द किंग. द अल्पाइन स्टेटस डीएसपी. दिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट इज अ 14 चैनल डीएसपी, कंट्रोल करता है पूरे ऑडियो इक्विपमेंट अल्पाइन स्टेटस को कंट्रोल करता है. सो दिस इज द किंग HDP D90, the digital signal processor for Alpine Status. 14 channel output hai iski DSP ki. 4 channel amplification is 80 watts per channel. 8 channel amplification is 50 watts per channel. So basically 12 channel amplifier iske andar inbuilt hai, and 14 channel iska output. 14 channel out. Agar aap dekhenge Alpine Status ke front components jo maine aapko dikhaye, 3 way components hai. तो बेसिकली देखा जाएगा तो थ्री वे इज इक्वल टू अराउंड 6 ड्राइवर्स इन द फ्रंट. इन दिस कार वी आर डूइंग द 2 ड्राइवर्स इन द बैक. तो 6 ड्राइवर्स आ गए तो 6 चैनल तो आगे कंज्यूम हो गया. तो ईच एंड एवरी, इवन द ट्वीटर, इवन द मिड बेस, ईच एंड एवरी ड्राइवर इज कंट्रोल्ड बाय दिस डीएसपी. दैट्स द रीजन आई कॉल दिस अ किंग इन द प्रोडक्ट लाइनअप. आप बात करो ईच एंड इंडिविजुअल ड्राइवर को अलग से ट्यून करने की, 31 बैंड इसमें पैरामेट्रिक इक्वलाइजर है, आप बोलो इसमें टाइम करेक्शन है, क्रॉसओवर नेटवर्क फिल्टर्स है. हम सेलेक्ट करते हैं कौन सा क्रॉसओवर चाहिए, बेसल्स चाहिए, लिंक्विड्स चाहिए, या आपको बटरवर्थ चाहिए. हर टाइप का क्रॉसओवर इसमें सिलेक्शन दिया हुआ है. देयर आर स्लोप्स, हर प्रकार की ट्यूनिंग सेटिंग्स. बहुत ही बेहतरीन ऑडियो ट्यूनिंग टूल मैं इसको कहूंगा. इसके अंदर इनबिल्ट RTA है, रियल टाइम एनालाइजर, जो बता सकता है कि आपकी ट्यूनिंग्स एज पर द स्टैंडर्ड्स है या नहीं. तो लॉट ऑफ थिंग्स आर देयर इन दिस पर्टिकुलर द किंग प्रोडक्ट, वन ऑफ द फेवरेट प्रोडक्ट्स. जो राइट नाउ आप देख रहे हो, दिस इज अ सॉफ्टवेयर HDP D90, द DSP फ्रॉम अल्पाइन स्टेटस, द किंग प्रोडक्ट. इफ यू कैन सी देयर आर ऑल 14 चैनल्स हियर. अगर चैनल वन की बात करते हैं, फ्रंट लेफ्ट ट्वीटर को हम लोगों ने ट्यून किया हुआ है इसको, दिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को. ये मिड रेंज है. अगर फ्रंट लेफ्ट चैनल की, अगर चैनल वन की बात करता हूँ, इसको मैं ट्विटर पे कनेक्ट किया हूँ. यू कैन सी 31 बैंड ग्राफिक इक्वलाइजर है. इक्वलाइजेशन हम लोग चाहिए उस प्रकार से, हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली, जैसे आप देख सकते हो, वी कैन प्ले अराउंड विद इक्वलाइजेशन, वी कैन इवन शार्पन द स्लोप्स एज वी नीड. So these all equalization, you know, you can refine the frequency, the tuning at a level where, you know, the customer enjoys it. Or her customer ka ek apna ek demand rehta hai. So accordingly we can customize the entire setup. That is the best part of it. Even you can see there's an RTA. Iske andar ek inbuilt RTA hai. It is, this is, we are in demo mode right now, but this is the RTA which will also tell you the tuning, how the tuning has been done. If you see, this is the band pass, the mid range, simple language mein vocals. Again,
इसके अंदर देखेंगे आप 31 बैंड, इसको भी आप अलग अलग ट्यून कर सकते हैं, इसकी भी फ्रीक्वेंसी को आप यू नो यू कैन टेक इट अप, यू कैन शार्पन इट, शार्पर स्लोप्स, वन ऑफ द फाइनेस्ट यूजर इंटरफेस आई हैव एवर यूज्ड। तो ये हो गया हमारा इक्वलाइजेशन ट्यूनिंग का। अगर आप देखेंगे तो टाइम करेक्शन है, यू कैन एक्चुअली सेट अप यू नो द लेंथ, हाउ फार द स्पीकर्स आर फ्रॉम द लिसनर, यू कैन देयर आर स्वीट पॉइंट्स, दिस कैन बी द स्वीट स्पॉट, द ड्राइवर साइड कैन बी द स्वीट स्पॉट, द कोस्ट पैसेंजर साइड कैन बी द स्वीट स्पॉट। तो अकॉर्डिंगली वी कैन थिंक ऑफ अ पर्टिकुलर पॉइंट एंड वी कैन डिजाइन द एंटायर सिस्टम फोकसिंग ऑन दैट पर्टिकुलर स्वीट स्पॉट। ये है टाइम करेक्शन का पेज। Here we have the presets, preset 1, preset 2, preset 3 and around 6 presets. We can preset it as per, there are people who listen to different genres. So we can preset it, the entire setup in the 6. Alpine Status के सारे products ही हम लोग ने बात की है. Woofer है. Woofer का एक प्रकार के installation है. You need a proper volume behind the woofer. उसके box की designing है. How to design the box. How to design the entire setup. डेफिनेटली इट्स अगेन सब्जेक्टिव किसको किस प्रकार का डिजाइन चाहिए, बट आइए दिखाता हूं मैं आपको। ये कार की डिक्की है, अभी इसके अंदर हम लोग को एक वूफर, दो एम्पलीफायर और एक सिग्नल प्रोसेसर इंस्टॉल करना है। अगर आप देखेंगे हम लोग ने ऑलरेडी डिजाइनिंग वगैरह सब चालू कर दिया है, वुड के फ्रेम्स बन रहे हैं, पूरा डिजाइन बन रहा है। अभी वूफर को इंस्टॉल करने के लिए एक प्रॉपर वूफर बॉक्स चाहिए। मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ वूफर बॉक्स किस प्रकार होता है। हाय फ्रेंड्स, एक्सक्यूज मी, वी आर इन अ वर्कशॉप। तो अल्पाइन का स्टेटस का जो वूफर है उसके बारे में कुछ बताना चाहूँगा। 11 इंच का वूफर, 400 RMS, ड्यूअल वॉइस कॉइल है। अब इसके लिए स्पेसिफिक हम लोग को एक एनक्लोजर चाहिए। वूफर इम्पॉर्टेंट तब बन जाता है जब उसमें एक अच्छा एनक्लोजर हो, तब उसका एक मज़ा आएगा आपको। मैं उस एनक्लोजर के बारे में कुछ आपको पॉइंट्स देना चाहता हूँ। और वूफर बॉक्स कितना इम्पॉर्टेंट है, हाउ इम्पॉर्टेंट इट इज। मेरी अगर आपने बुक देखी होगी मोटरसाउंड्स कार ऑडियो सिंपलीफाइड, उसके अंदर एक प्रॉपर मैंने चैप्टर दिया हुआ है एंक्लोजर के ऊपर, वूफर एंक्लोजर के ऊपर। काफ़ी टेक्निकल है, काफ़ी सारे स्पेसिफिकेशंस है, काफ़ी सारे फॉर्मूलाज उसके अंदर लगते हैं एंक्लोजर डिजाइनिंग के लिए। जो लोग बोलते हैं ना कि एक वूफर एंक्लोजर है तो उसमें सारे कोई भी ब्रांड का वूफर चल जाएगा, ऐसा नहीं होता है। हर वूफर का एक स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट है उसके वॉल्यूम की। तो मैं उसके बारे में, जैसे ये मेरी बुक के अंदर आप देखेंगे टेक्निकलिटीज इन वूफर बॉक्स बिल्डिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हम लोग कोई भी बॉक्स कोई भी वूफर में नहीं चला सकते हैं। आज मैं आपको बॉक्स के बारे में बताता हूँ। हर वूफर के साथ अगर आप देखेंगे एक मैनुअल आता है, मैनुअल में दिया रहता है कि वूफर के स्पेसिफिकेशन क्या है और उसके इंक्लोजर की क्या स्पेसिफिकेशन होने चाहिए। जिस प्रकार अल्पाइन स्टेटस का जो 11 इंच का वूफर मैंने आपको दिखाया, उसका जो इंक्लोजर है वो 1.4 क्यूबिक फीट का उन्होंने रिकमेंडेशन दिया हुआ है। तो अकॉर्डिंग टू दैट वी हैव डिजाइन दिस एनक्लोजर, अ वेरी सिंपल एनक्लोजर जिसमें 1.4 क्यूबिक फीट है। पहले तो ये है कि ये प्रॉपर प्योर MDF होना चाहिए, इसकी थिकनेस मिनिमम 18 mm होनी चाहिए। और एक जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लोग वूफर बॉक्सेस को खिल्ले से फिट करते हैं, इसको खिल्ले से नहीं फिट करना चाहिए। वी हैव टू यूज प्रॉपर स्क्रूज इन द एंटायर जॉइंट्स, तब जाके ये वूफर उतना टाइट बजेगा आपका। सेकेंड पॉइंट ये है कि जब हम वूफर फिट करते हैं, वूफर का एक उसका एक वेट होता है। अल्पाइन स्टेटस वूफर इज अ हैवी वूफर, तो जब वूफर इस पर फिट होएगा अंदर से भी हमें उसको एक सपोर्ट देनी है वूफर को, कि वो बॉक्स को वीक नहीं करे। तो ये छोटे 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 काफ़ी स्मॉल पॉइंट्स हैं जो हम लोग को ध्यान देना चाहिए वूफर इंस्टॉलेशन के टाइम पे, वूफर इंक्लोजर इंस्टॉलेशन के टाइम पे, विच आर गोइंग टू बी अ गुड थिंग इन द लॉन्ग रन। चेक दिस आउट, how the screws are installed on the edges, not the nails. We have not used the nails, only the screws, making the box tighter and it will last longer. Hi, project Alpine Status has started. Right now we are at the workshop. Workshop mein hai, sare products aa chuke hain. Abhi yahan pe woofer installation, piche ke amplifier designing, DSP ka install hoega, aage ke mids ka install hoenge. ये सब हम आपको इस वीडियो में एक एक करके दिखाएंगे। हाउ वी आर गोइंग टू डैम द एंटायर कार
कार में डैम्पिंग है, डैम्पिंग की कितनी ज़रूरत है, नॉइस रिडक्शन उससे कैसे होती है, केबल्स कैसे यूज़ करनी है, कौन सी यूज़ करनी है, कितने गेज की केबल यूज़ करनी है, एम्पलीफायर की इंस्टॉलेशन बैटरी से कितने दूर होगी, अकॉर्डिंगली हम केबल यूज़ करेंगे, लॉट ऑफ थिंग्स. सो दिस इज़ अ प्रोजेक्ट. वी शुड ट्रीट एवरी कार विच कम्स फॉर अ कार ऑडियो एज अ प्रोजेक्ट कार. स्टे ट्यून्ड, वी विल गेट बैक टू यू. You can see wooden sheets have been called in to design the setup for the aesthetics looks as well, and the MDF sheet for the enclosure building. The designing has started. So as you see, everybody is busy on the car working. It's a team effort. You see people working on the car. Everybody has its own work to be done. The damping, the designing. Cleaning and the prep work going on to start the damping process. यहाँ पे आप देख सकते हैं हम लोगों ने कार को इंटरनली डैम किया है. इसको इंटरनली भी कर सकते हैं, एक्सटर्नली भी कर सकते हैं. किसी किसी में मेटल शीट बाहर होती है तो हम एक्सटर्नली भी डैम करते हैं. अब डिफरेंस भी देखिए. तो डिफरेंस ये है कि जितने भी वाइब्रेशंस आते हैं बिकॉज ऑफ म्यूजिक वो सारे एब्जॉर्ब कर लेती है डैम्पिंग. प्लस उसके अलावा कभी स्पीकर की जो मूवमेंट जब फास्ट होती है, एक्सकर्शन ज़्यादा होता है, जो पीछे रिवर्बरेशन फॉर्म होता है, वो भी डैम्पिंग एब्जॉर्ब कर लेता है. बेसिकली वॉट वी शुड बी लिसनिंग इज म्यूजिक, नॉट द नॉइस. डैम्पिंग से काफ़ी हद तक रोड नॉइस भी कम होती है. तो जो इंटरनल कैबिन है वो काफ़ी सारा साइलेंट हो जाता है आपका. डैम्पिंग तो मैं तो कहूँगा आप ऑडियो करो या नहीं करो, इट इज़ रिकमेंडेड फॉर योर कार. केबल्स कार ऑडियो इंस्टॉलेशन के लिए काफ़ी पेरिफेरियल्स लगते हैं. केबल्स हर टाइम ध्यान रखिए, इट शुड बी प्योर कॉपर. भले वो पावर केबल हो, भरो सिग्नल केबल हो, स्पीकर केबल्स वगैरह हो, तो ये प्योर कॉपर के होने चाहिए. वी जनरली सी पीपल यूजिंग वायरिंग किट्स, एम्पलीफायर वायरिंग किट्स. एक वायरिंग किट दे दी, वो गाड़ी में चल गई. बट वी डोंट टेक केयर ऑफ के वॉट एम्पलीफायर वी आर यूजिंग, वॉट इज द एम्परेज ऑफ द एम्पलीफायर, वेयर द एम्पलीफायर इज टू बी इंस्टॉल्ड, अंडर द सीट कर रहे हैं, बूट में कर रहे हैं, केबल कितनी लेंथ में जा रही है. तो वॉट गेज केबल हैज़ टू बी यूज, दैट इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट. दीज गोज ऑन स्पेसिफिक कैलकुलेशन, देयर आर फॉर्मूलाज ऑफ दीज. हम लोग थोड़ा इग्नोरेंट नहीं होके इस चीज़ पे ध्यान देना है कि एक एम्पलीफायर की वायरिंग किट दे दी और उन्होंने इंस्टॉल कर दिया. वी हैव टू बी वेरी स्पेसिफिक. अगेन आई एम टेलिंग यू, कार ऑडियो है तो हम लोग इसको एक प्रोजेक्ट की तरह लेते हैं. इसको बकायदा रिस्पेक्ट के साथ फिट करते हैं हर एक कार ऑडियो को. कार ऑडियो केबलिंग की मैंने आपसे बात की और मैंने जिक्र किया पेरिफेरल्स के बारे में. ऑडियो पेरिफेरल्स है, लोड ऑफ पेरिफेरल्स इन कार ऑडियो इंस्टॉलेशन, लाइक रिंग टर्मिनल्स मिलेंगे आपको, फ्यूज बॉक्स मिलेंगे आपको जो हम लोग बैटरी के पास लगाते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन ब्लॉक्स मिलेंगे. दीज ऑल थिंग्स हैव टू बी टेकन इन टू कंसिडरेशन वैन यू डूइंग एन ऑडियो. द क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट, अ गुड ब्रांडेड स्टफ वी शुड बी यूजिंग. प्रोडक्ट शुड बी प्योर कॉपर जो रिकमेंडेड है. किसी भी चीज़ को निगलेक्ट नहीं करना है. डेफिनेटली विद कंसिडरिंग के क्लाइंट का क्या बजट है उसके अकॉर्डिंगली हम लोग करते हैं. लेकिन यू टॉकिंग अबाउट द प्रो इंस्टॉल की बात कर रहा हूँ मैं अभी राइट नाउ. जैसे वी आर टॉकिंग अबाउट कार ऑडियो, कार ऑडियो में क्या क्या इक्विपमेंट्स लगते हैं, कितनी पेरिफेरल्स लगते हैं, इतना सब कुछ है, कितना इक्वेशंस है, फॉर्मूलाज हैं. कार ऑडियो बहुत बहुत वास्ट लाइन है, बहुत बड़ी लाइन है. उसको एक कोर्स की तरह लिया जाता है. इसीलिए जब मुझे फ्री टाइम मिला, मैंने अपना जितना एक्सपीरियंस था उसको मैंने नोट डाउन किया एक बुक के अंदर और बुक को मैंने लॉन्च किया. मोस्ट ऑफ यू पीपल नो अबाउट इट, मोटरसाउंड्स कार ऑडियो सिंप्लीफाइड. एक सिंपल कर दिया मैंने कार ऑडियो को. अगर आप देखेंगे कि इफ़ यू हैव द फंडामेंटल्स क्लियर कि कार ऑडियो क्या होता है, आप किसी भी प्रकार का कोई भी इंस्टॉलेशन इजीली कर सकते हैं. आई शो यू, एक बुक है. इस बुक के अंदर आपको हर प्रोडक्ट का, हर
इंस्टॉलेशन का, हर टाइप की ट्यूनिंग का फंडामेंटल्स क्लियर किए गए, इवन आपका डिजिटल सिग्नल प्रोसेसर जो हैं उसके फंडामेंटल्स क्या है, किस किस प्रकार उसको ट्यून करना है, व्हाट आर द रिक्वायरमेंट्स, वो जो बेसिक्स है वो भी इसी के अंदर है, एनक्लोजर डिजाइनिंग इसके अंदर है, स्पीकर कॉम्पोनेंट्स, एम्पलीफायर ट्यूनिंग, हेड यूनिट ट्यूनिंग, एवरीथिंग इज देयर इन दिस बुक. सो आई हैव रिटन दिस बुक सो दैट यू नो आई कैन शेयर सम नॉलेज विद यू पीपल. इसमें एफर्ट्स भी लगते हैं एंड काफ़ी सारे इसमें इंफॉर्मेशन भी है. The speaker installation has started in the car. Step by step, we are installing each and every product of Alpine Status in the car. Just going through it. The wheel wells are also damped. I'm not leaving any part uncovered. Introduce you to the HDP D90 का जो actual user interface है, user experience. One more thing, एक चीज़ है कि जितने भी आप signal processors देखते हैं उनका जो user experience है, Alpine is one of the best user experience you can check out. अब दिखाता हूँ आपको ये भी कि यहाँ पे जो mids और highs की जो मैं बात कर रहा था उनके एक proper installation की, I'll just show you around, have a look. You see this, they completely designed as per the staging that we are looking for. This is creating a perfect imaging in the front. You can have a look. And this is the software. You got an idea of about Alpine Status, what it is, and installation ka, so software tuning ka, placements of mids, highs, most of ek idea to aa gaya aapko rough. I'll just give you a small audition. I definitely know it's a recorded from the phone and uska phone ka microphone itna aapko clear nahi rahega, but you will get an idea about it. I'll just give you a small audition of the sound. Every day, no more heartache, no more pain. Don't pack those bags too full, my friend. Make sure you're traveling light. I'll take enough of my love with you to keep you warm at night. One more. Echo try karte hain. ये वो बंधन है जो कभी
बिलीव मी, ये जो ऑडिशन हम लोगों ने आपको फोन के रिकॉर्डिंग से दी है, आप यहाँ पे आके अगर बैठ के सुनोगे यू विल एक्चुअली फील द डिफरेंस. आपको आइडिया तो आ ही गया होगा कैसा है, बट फोन का रिकॉर्डिंग एंड लाइव यहाँ परफॉर्मेंस आप देखेंगे तो उसका मजा बहुत अलग आएगा आपको.